बुलेट वर्सेस केटीएम। तो केटीएम वालों ठोको लाइक और बुलेट वालों करो कमेंट। तो बुलेट है इंडिया से, वहीं केटीएम है ऑस्ट्रिया से। बुलेट शुरू हुई 1901 में, वहीं केटीएम है 1934 से। सो कम टाइम में ज्यादा सक्सेस पॉइंट केटीएम को। मेंटेनेंस कॉस्ट बुलेट की सस्ती, वहीं केटीएम की थोड़ी महंगी। पॉइंट एक से बराबर। दोनों ही बाइक्स की माइलेज 30 से 40 पॉइंट दोनों को। बुलेट की पिकअप है कम, वहीं केटीएम की पिकअप बहुत ज्यादा। पॉइंट एक बार फिर से केटीएम को। बुलेट की टॉप स्पीड 130, वहीं केटीएम की टॉप स्पीड है 180 पॉइंट फिर से केटीएम को। बुलेट चलाने में कंफर्टेबल और लंबी राइड्स के लिए सूटेबल, पर केटीएम में कमर जाएगी अकड़। पॉइंट बुलेट को। सो द विनर इज केटीएम।